आज हम आए हैं हमीद पेंटर देवबंद के यहाँ। देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत अच्छा रंग होता है। चेक लो जी, आज आए हम हमीद पेंटर देवबंद के यहाँ। ये देखो आप, इस पे रंग हो रहा है कोबरा। कौन सा रंग हो रहा है इस पे? कोबरा है। हमारे जुनेद भाई हाँ पेंटर, वो भी करम है। रंग डल रहा है इस पे देवबंद में। लो जी देखो, अस्तर हो गया। अभी फाइनल टच नहीं हुआ, अभी अस्तर है। फोर्ड कैम बिल्कुल।